तुम्हारी बाइक का नाम है? अगर है तो तुम ऑलरेडी समझ रहे हो मैं क्या कहने वाला हूं। लोग बोलते हैं बाइक सिर्फ एक व्हीकल होती है, बस एक मशीन, एक राइड। पर सिर्फ मशीन होती तो उसके साथ यादें क्यों जुड़ती? कभी बिना रीजन राइड पे निकले हो, बस दिमाग हल्का करने के लिए? वो सुनती है, वो जज नहीं करती, बस तुम्हारे साथ चलती रहती है। मैं मानता हूं, हाँ वो मशीन है, पर वक्त के साथ मशीन नहीं रहती, वो आदत बन जाती है, फिर सुकून, फिर पहचान। बाइक सिर्फ पेट्रोल से नहीं चलती, रिश्तों से चलती है। सच बोलो, तुम्हारी बाइक सिर्फ मशीन है या उसमें भी थोड़ा सा दिल लगा?